Good morning, dear friends. Once again, welcome. After a long period, we are meeting each other. I am virtually recognizing your faces. Are you there? Okay. We'll start. Thoda last session, we have seen something about the current, electricity, and we have discussed many part. After that, we discussed about the magnetic effect of electric current. In that, we studied many different properties about the magnetic field, how to calculate the magnetic field, what are the different laws. So those two were two branches of physics. One was electricity and one is magnetism. So today I am going to start with a new topic, and which is related with some another branch of physics. The topic name is very popular: light, reflection and refraction. So this branch is called as optics. What it is called as? Optics. Optics means the branch of physics which deals with the study of nature and the properties of light. So in optics, you may study different properties of light, also the nature of light, deep study of the nature of light. Also we will study the instruments used to study the properties of light. So this is called as branch optics. So friends, when you will go in 12th class, again this branch will come, and whatever you will be learning now in your 10th class, the same will be used as the basic for you. So I request you to keenly notice each and everything which is done on the board. My each and every word you have to keep in mind. You manage that, okay? You manage each and every session in your mind properly. Try to make your notes and try to read NCERT book. So I hope you have you all have got that enthusiasm in your mind. And with that enthusiasm, let us start with the topic. So first of all, what is a light? So in your 6th class, 7th class, 8th class, as per the syllabus of the board, you are having the properties about light. So again we will go with what is actually light. So basically light is called as electromagnetic radiation. लाइट को क्या बोलते हैं हम? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन. सो व्हाट इज मीन बाय द इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन? द वर्ड इलेक्ट्रो एंड द वर्ड मैग्नेटिक. So light wave has two parts: electric field vector and magnetic field vector, and the combination of that creates a light as a wave. So light exists both as a particle or as a wave. So our optics branch is generally categorized into two.
One is called as geometric optics. उसको क्या बोलते हैं? Geometric optics. Geometric optics deals with the study of mirror, मतलब reflection, lens, refraction, prism, refraction, glass slab, refraction. So these both properties, when we study, we use these lenses and mirrors and their properties. That deals with the geometric optics. But sometimes, in order to study the properties of light, it is very much necessary to consider light as a wave. So light, so important. ये आपको अभी टेक्स्ट के लिए नहीं है, लेकिन एज अ इंफॉर्मेशन इट इज वेरी इंपॉर्टेंट एज अ बेसिक नॉलेज. लाइट कैन बी स्टडीड एज वेव एज वेल एज पार्टिकल. पार्टिकल का मतलब क्या है? जैसे एक पार्टिकल एक जगह से दूसरी जगह जाता है, वैसे भी आप लाइट को ट्रीट कर सकते हैं. आर यू गेटिंग माय पॉइंट? और वेव, वेव का मतलब क्या है? एक जगह से दूसरी जगह एज अ वेव इट गोज. सो लाइट ऑलवेज प्रोपोगेट्स, प्रोपोगेट्स मींस गोज अहेड इन द मीडियम. लाइट प्रोपोगेट्स इन द फॉर्म ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन. और नेचर इज transverse. Transverse means if I will consider light as a wave, it will always propagate in the form of transverse wave. मतलब कैसे चलेगा? I can draw here. If this is the time axis, then light will go like this. In the form of wave also, light goes. But while dealing with this phenomenon, that like the reflection, refraction, we don't consider this as a wave. Instead of that, we consider some different phenomenons, different terminologies. उसमें क्या है? वो terminologies क्या है? वो हम अभी पढ़ते हैं. तो ये इसको आप note down करके ले लो. इसके बाद हम वो पढ़ेंगे. ओके, यू मे पॉज द वीडियो एंड नोट डाउन. ओके, हो गया? ठीक है. यहां पे कुछ कुछ चीजें ऐसी हो सकती है जो आपको पहले से पता है, लेकिन एज अ टीचर आई मस्ट स्टार्ट विथ ऑल बेसिक्स सो दैट वॉट एवर इफ एनीथिंग इज रिमेनिंग और दैट विल बी brushed up again. That's why many things that already you have learned, I will again explain them. I may again explain them. So that is not a big problem. Let's start with that. So firstly, दिखाने के लिए हम दिखा सकते हैं ये as a ray of light. इसको क्या बोलेंगे? A ray of light. A single line. सिंगल लाइन अगर निकला आपने, रे ऑफ लाइट. ओके, ये आपको हो चुका है, ऑलरेडी हो चुका है. अगर एक रे नहीं होता है, इफ देर आर मेनी रेज टुगेदर पैरेलल टू ईच अदर, मे बी नॉट ऑलवेज पैरेलल, इफ दीज आर देयर, दिस इज कॉल्ड एज अ बीम ऑफ लाइट. ये कैसे पता करने का? दिखाता हूं. घर में कभी कभी छोटा सा कुछ कांच का वगैरह हो रूफ के ऊपर, नहीं तो विंडो से, कभी कभी ऐसे आपको उसका लाइट दिखता है. कब दिखता है? फॉर एग्जाम्पल, आपने कुछ डस्ट वगैरह उठा दिया, मतलब जब आप क्लीन करते हो रूम का तो थोड़ा डस्ट निकलता है, उस टाइम अगर सनलाइट है तो ये आपको दिखता है.
Right now, I am using marker and board. So right now, I am not able to show you. Otherwise, if I am having that duster with that chalk powder, I can show you. आप घर में भी कर सकते हो. टॉर्च चालू करने का और उसका फ्लैश चालू करने के बाद कुछ भी आपका डस्ट हो सकता है. डस्ट मतलब आटा वगैरह भी यूज कर सकते, ज्यादा मत घर में इधर उधर करो, अदरवाइज योर मॉम एंड पॉप विल ब्लेम यू. अरे व्हाट यू आर डूइंग विदाउट मेकिंग एनी मेस, थोड़ा सा ले लो उसको और ऐसा छिड़क लो, तो आपको दिखेगा वो जो पार्टिकल है वो आटे के पार्टिकल वैसे ब्लिंक हो जाएंगे. सो यू विल गेट अ फ्लैश, यू विल गेट दैट. उसको बोलते हैं बीम, मतलब देखने के लिए ऐसे देख सकते हैं. तो मेनी रेज पुट टुगेदर, लास्टली ये क्या है, हमने इसको बनाया है, थ्योरी बनाया है फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग ऑफ द कंसेप्ट. तो ये इसको बोलते हैं रे ऑफ लाइट, इसको बोलेंगे बीम ऑफ लाइट. ये तो आपको मालूम है, ये दोनों तो मालूम है, नंबर वन भी मालूम है, नंबर टू भी मालूम है. अभी इंपॉर्टेंट नंबर थ्री एंड फोर है. व्हाट इज इंपॉर्टेंट, नंबर थ्री में मैं आपको दिखाऊंगा ऐसे वाला रे. ये एक रे आया, एक दूसरा रे आया, ये तीसरा रे आया, वन मोर, वन मोर. तो अगर ऐसी बात है तो इसको बोलते हैं, क्या आपको दिख रहा है नीचे, नीचे दिख रहा है आपको कॉन्वर्जिंग, सॉरी नॉट कॉन्वर्जिंग, वेरी सॉरी, डाइवर्जिंग बीम. इसको क्या बोलते हैं बेटा, डाइवर्जिंग बीम, मतलब यहां से वैसे डाइवर्ज हो रहा है, यहां से डाइवर्ज हो रहा है. और एक टाइप होता है फोर्थ नंबर, वो ऐसे होता है, इसको बोलते हैं कॉन्वर्जिंग बीम. तो ये दो टाइप के अलग अलग बीम हैं और इसको बोलेंगे बीम ऑफ लाइट. मोर एवर इट विल बी कॉल्ड एज पैरेलल बीम. हो गया, अभी पहले बन गया अपना रे, देन वी स्टार्टेड विथ बीम. इसमें क्या रेज पैरेलल है एक दूसरे को, दे आर पैरेलल टू ईच अदर, दैट्स व्हाई आई मेक कॉल इट एज टू बी पैरेलल बीम. यहाँ पे क्या हो रहे हैं, डाइवर्ज हो रहे हैं, इसको बोल सकता हूँ मैं डाइवर्जिंग. डाइवर्ज का मतलब क्या, एक दूसरे से दूर जा रहे, दे आर गोइंग अवे फ्रॉम ईच अदर. देखो ना डिस्टेंस देखा, तो आगे आगे जाएंगे तो दूर दूर जाएंगे. सो डाइवर्जिंग का मतलब क्या है, गोइंग अवे फ्रॉम ईच अदर. कॉन्वर्जिंग के लिए क्या हो जाएगा, कॉन्वर्जिंग को दे आर गोइंग टूवर्ड्स ईच अदर, द डिस्टेंस बिटवीन देम इज गोइंग नॉट डिक्रीजिंग, इट्स कॉल्ड एज अ कॉन्वर्जिंग बीम. डाइवर्जिंग कब बोलेंगे, दे आर गोइंग अवे फ्रॉम ईच अदर. एंड बीम, रेगुलर बीम, पैरेलल बीम कब बोलेंगे, इफ दे आर गोइंग पैरेलल टू ईच अदर. ये आया आपको समझ में, ठीक से इसको नोट डाउन करो. तो अभी हम देखते हैं नंबर वन, व्हेन वी गेट पैरेलल बीम. तो एकदम सिंपल एग्जांपल है, घर में हम देखते हैं कभी कभी विंडो से आता है पैरेलल बीम आता है, आपने देखा होगा. फ्रॉम वेयर इट कम्स, फ्रॉम द अंकल सन, है ना. सो सन इज देयर गिविंग अस द लाइट. सर तो सन तो नजदीक है ना, अभी हम खेड़ में रह रहे हैं, इधर ही है ना महाड़ में, नहीं है बहुत लंबा है, डिस्टेंस इज टू मच लॉन्ग. सो सन इज कॉल्ड एज अ फार सोर्स. सो वेन एवर लाइट बीम कमिंग फ्रॉम फार सोर्स, अगर सोर्स आपका फार है तो लाइट कैसे जाएगा, इट विल मेयरली गो पैरेलल. ये क्यों होता है, क्योंकि ये आगे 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 जाएगा, सोर्स से निकलने के बाद सब इन ईच एंड एवरी डिरेक्शन इट विल गो. सो वंस इट स्टार्ट्स गोइंग इन ईच एंड एवरी डिरेक्शन क्या हो जाएगा बेटा, इन दैट व्हेनेवर इट विल रीच टू यू द टू रेज विल लुक पैरेलल.
एक्चुअली वो पैरेलल नहीं होते, लेकिन इतना एंगल उसमें कम होता है कि वी कैन कंसीडर देम मेयरली एज अ पैरेलल ओनली। इस ऐसा ये पैरेलल बीम का कंसेप्ट बन जाता है, समझ गए। इफ द सोर्स इज अवे फ्रॉम द अस, फ्रॉम अस, सो फार अवे सोर्स इज देयर, देन द लाइट बीम कमिंग फ्रॉम द सोर्स कैन बी कंसिडर्ड एज द पैरेलल बीम। ये जो है इसको ये हो गया। इसके बाद हम देखते हैं हमें कॉन्वर्जिंग बीम और डाइवर्जिंग बीम कब मिलते हैं। रुको एक मिनट के लिए। अभी कॉन्वर्जिंग के लिए देखो, कॉन्वर्जिंग के लिए बाद में होता, तो पहले डाइवर्जिंग देखा। अगर यहां पे ही आपका सोर्स है, नहीं सन नहीं, इसको सोर्स बोल लो, कुछ भी रखो, कैंडल रखो, कुछ भी रखो, तो जब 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 हमारा सोर्स हमारे नजदीक होता है तो क्या होता है, इट सेंड्स लाइट इन ऑल पॉसिबल डिरेक्शन, है ना बेटा, ऑल पॉसिबल। एक स्फीयर बनाता है, सर्कल भी नहीं, स्फीयर बनाता है, सब डिरेक्शन में वो लाइट सेंड करता है। तो अगर नजदीकी एरिया में आप देखोगे यहां पे, तो आपको क्या मिल गया, दे आर नॉट पैरेलल। सो डाइवर्जिंग बीम कब मिलता है, व्हेन सोर्स इज नियर, नियरर, एंड द सोर्स इज नियरर, हमें क्या मिलता है, डाइवर्जिंग बीम मिलता है, वो सोर्स से आगे चला जाता है। लेकिन चला जाते हैं वक्त कैसे जाता है, फार अवे फ्रॉम ईच अदर, हर एक रे ऐसा डाइवर्ज करता है, एक ऐसे जाएगा, एक ऐसे जाएगा, एक ऐसे जाएगा, नीचे जाएगा, इधर जाएगा, सब जगह। तो किसी एक एरिया आपने कंसिडर किया, इन दैट एरिया यू मे कंसिडर द बीम इज डाइवर्जिंग, दैट इज द रे ऑफ, रेज ऑफ लाइट आर गोइंग अहेड विद द इंक्रीजिंग डिस्टेंस। अगर आपको कुछ प्रॉब्लम है, एनी प्रॉब्लम इज देयर, एनी डाउट इज देयर, आई एम ऑनलाइन 24/7 ऑन व्हाट्सएप, एनी टाइम यू मे आस्क यूर क्वेरी। इफ स्टिल यू आर नॉट गॉट दैट आइडिया क्वेरी, आई मे सेंड यू ऑन द पेपर बाय सॉल्विंग, दिस इज लाइक दिस, आई मे सेंड यू सम स्टडी मटेरियल, एक्स्ट्रा मटेरियल। अभी के लिए क्या करना है, इसके साथ मैं आपको PDF भेजने वाला हूँ, ये PDF भी आपको रीड करने का। ऑलरेडी इस PDF का जो मेन वर्जन है वो वर्कशीट या नोट्स आपको ऑलरेडी पहले से मिल गया होगा। सो जो कुछ इधर के नोट्स है आपको यहाँ से नोट डाउन करने हैं अपनी नोटबुक में। एट एनी टाइम आई मे कॉल एनी नेम ऑन द ऑन योर व्हाट्सएप ग्रुप, ही और शी हैज़ टू शो मी द पिक्स ऑफ द नोटबुक्स। आर यू गेटिंग माई पॉइंट, दिस विल रिकग्नाइज दैट यू आर साइमल्टेनियसली वॉचिंग दैट विथ मी, आई विल बी ऑल्सो वॉचिंग इट वंस अगेन विथ यू, गेटिंग माई पॉइंट। तो उस टाइम कभी भी आपको आपका डाउट है, और एक PS सेशन भी आपको मिल गया है एंड में, तो जब हमारा PS होगा उस टाइम भी हम थोड़ा सा प्रॉब्लम वगैरह का चर्चा करेंगे। आर यू गेटिंग माई पॉइंट, सो इसको पूरा आपके नोटबुक में बनाना चाहिए। आई विल बी आस्किंग फॉर द नोट्स, ओके, ठीक से एक एक जैसे मैं लिख रहा हूँ एकदम क्लियरली, आपको भी वैसे क्लियरली लिख के लेना है। जितना आपका नॉलेज पावरफुल है उतना आपको प्रॉब्लम सॉल्विंग में दिक्कत नहीं आएगा, क्योंकि लाइट में आगे आगे जाके आपको बहुत सारे प्रॉब्लम सॉल्व करने हैं, एंड इट इज एक्सपेक्टेड फ्रॉम यू दैट यू विल स्टडी ईच एंड एवरी पार्ट ऑफ दिस टॉपिक। इसके साथ साथ आपको NCERT भी पढ़ना है, यू हैव टू स्टडी NCERT बुक ऑल्सो। सो विल कम अगेन फॉर अवर पॉइंट, तो हमने देख लिया रे ऑफ लाइट क्या होता है, वी हैव ऑल्सो स्टडीड वॉट इज यूर बीम ऑफ लाइट पैरेलल, वी हैव ऑल्सो स्टडी हाउ द पैरेलल बीम कैन बी गॉट, इट कैन बी गॉट फ्रॉम द फार सोर्स, सोर्स विच इज फार अवे। देन वी स्टडीड ऑल्सो अबाउट डाइवर्जिंग बीम, कैसे डाइवर्जिंग बीम मिलता है। तो आप बोलोगे सर कॉन्वर्जिंग बीम कैसे मिलता है, ये मैं आपके आपके ऊपर छोड़ता हूँ। आप सब ने कॉन्वर्जिंग बीम देखा है, हर एक ने देखा है, नहीं देखा है, देखा है,
कौन सा देखा है? आ रहा है, आ रहा है. Have you done the experiment? I will not call it as an experiment. Have you made a fun with a lens, magnifying glass? Yes. Okay. क्या किया था? हाँ, कागज लिया था, जमीन पर रख दिया था, ऊपर से सनलाइट देख के उस मैग्नीफाइंग ग्लास को आपने क्या किया? एडजस्ट किया, और थोड़े ही देर बाद कागज जलने लगा. कैसे होता है? हाउ इट कम्स बेटा? द लाइट विच यूज्ड दैट वॉज कमिंग फ्रॉम मैग्नीफाइंग ग्लास, दैट इज कॉल्ड एज अ कॉन्वेक्स लेंस. वी विल स्टडी इन द अंडर रिफ्रैक्शन. तो कॉन्वेक्स लेंस की लेंस में से जो निकलेगा वह ऐसे वाला लाइट मिलेगा आपको. तो क्या होता है? हर एक रे का इंटेंसिटी एड हो जाएगा, एंड एट अ सिंगल पॉइंट दैट ऑल इंटेंसिटी विल बी गैदर्ड. सो एनर्जी विल बी मोर, हीट विल बी मोर, द टेम्परेचर ऑफ दैट सर्फेस विल इंक्रीज ट्रिमेंडसली, एंड बियॉन्ड सर्टन लेवल इफ द टेम्परेचर ऑफ दैट पेपर विल इंक्रीज इट विल स्टार्ट बर्निंग. सो दिस इज अ सिंपल कंसेप्ट use of physics in your day-to-day life. अगर आप जंगल में गए, डिस्कवरी वगैरह चैनल देखते हो क्या? अभी इन लॉकडाउन के दिनों में शायद आपने वो देखा होगा, नेशनल ज्योग्राफी, डिस्कवरी. अच्छा अच्छा कुछ देखो, देखने के लिए तो सब है. हाँ, there are many things to watch. आपको डिसाइड करना है क्या देखना है क्या नहीं देखना है. Being a student of science, you must be watching good shows for the discovery, फॉर द नेशनल ज्योग्राफी. उसमें आपको बहुत सारा इंफॉर्मेशन एक्स्ट्रा में मिल जाता है. जैसे हम आपको सिखाते हैं इधर, वैसे ही आपको पूरा एजुकेशन मिलता है. इसको छोड़ो, आप जंगल में जाए, जंगल में आपके पास माचिस नहीं है, नो मैच स्टिक, नो एनी सोर्स ऑफ फायर, तो फायर कैसे करोगे? आपके पास अगर लेंस है, टॉर्च वगैरह में लेंस होती है आगे, तो वो निकाल के उसका यूज कर सकते. So day to day life you can use this topic, and physics beta pura apna day to day life hi hai, nothing more than that, nothing less than that, use kar sakte. So converging beam coming from lens, mirror, spherical lenses, spherical mirrors, the beam can be considered converging. Not always, sometimes. To isko bolte hain converging. So getting my point? So, ये सब हो गया अबाउट सिंगल. वॉट इज द मेन कंसेप्ट इन द टॉपिक ऑफ लाइट? सो दैट वॉज ऑल अबाउट द इंट्रोडक्शन पार्ट. इन द नेक्स्ट लेक्चर विल गो टू स्टडी द डिफरेंट टाइप ऑफ सोर्सेस. सोर्स का मतलब क्या है? जहां से अपने को लाइट मिलता है. द वन, द एंटिटी वन which gives you the light. It may be your natural source, sun. It may be your torch bulb. It may be your candle, flame. It may be anything which is sending light. It may be your laser beam. Okay. So all are called as source. तो इस source का अपने के लिए study करने के लिए physics में क्या क्या लगता है? That also we will स्टडी इन द नेक्स्ट टॉपिक. तो आज के लिए आपको प्रॉपर्टीज, ये जो है क्या क्या होता है, ये सब रीड करना है. एनसीईआरटी का एक पेज लाइट टॉपिक का आपको रीड करना है बैक टू बैक. सो आगे के लिए भी आप तैयार रहोगे. और वॉट एवर इज गिवन टू यू मटेरियल, इफ एनी क्वेश्चन इज रिलेटेड विद दैट, उसको भी आपको सॉल्व करना है. अगर है तो मैं आपको वो पीडीएफ भेजूंगा, वो पीडीएफ देख के आपके आपके शीट में कुछ क्वेश्चन है तो आप सॉल्व कर सकते हो. नहीं तो आपको ये आज के लिए ये नोट्स बनाना है एक काम. दूसरा काम, आपको आपका एनसीईआरटी बुक का दो पेज पढ़ना है, इतना आपको काम है. सो दैट वाज ऑल अबाउट टुडेज लेक्चर. टुमारो वी विल कंटिन्यू विद दिस डिस्कशन. थैंक्स अ लॉट. बाय.